हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम आपके लिए एक चटपटा नाश्ता बनाएंगे जिसे ब्रेड समोसा कहते हैं। आइए देखिए कैसे बना। इसके लिए हमने लिए हैं आलू, उबले हुए आलू हैं ये मैश करके, ब्रेड, एक कटा हुआ प्याज है बारीक, 2 हरी मिर्चें, थोड़ा सा हरा धनिया, हरे मटर के दाने, और ये हमने मैदा का और पानी का पेस्ट बनाया हुआ है। ये हमारे पास है स्पाइस बॉक्स, नमक और ये चाट मसाला। चलिए फ्रेंड्स, ये हमारा तेल गरम हो गया है। तेल गरम होने के बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरा डालने के बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हिलाएंगे, सौते करेंगे। उसके बाद हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। हरी मिर्च और प्याज हल्की सी गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे। फिर हम इसमें मटर के दाने ऐड करेंगे। मटर के दाने डालने के बाद हम इसमें अपने सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसाले में 1 चम्मच हरा धनिया, आधी चम्मच लाल मिर्च, आधी चम्मच हल्दी, और 1 चम्मच नमक ऐड करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करेंगे। अब इस मसालों को एक अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए अब हम इसमें अपने बॉइल्ड आलू ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारे मसाले आलू अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे और इसको 2 मिनट के लिए ऐसे ही भून लेंगे। हमारे आलू अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे अपने बाउल में निकाल लेंगे और थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। फ्रेंड्स, हम दूसरी कढ़ाई लेंगे। उसमें हमने ऑयल रखा है, ये रिफाइंड ऑयल लिया है मैंने इसको गर्म करने के लिए, ताकि हम इसमें अपने समोसे फ्राई करेंगे। जब तक हमारा तेल गर्म होता है हम अपने समोसे की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए हम एक ब्रेड लेंगे। ब्रेड के साइड्स हमें निकाल लेने हैं और ये साइड्स आपको फेंकने की कोई जरूरत नहीं है। इससे आप ब्रेड क्रम्स बनाकर यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हम इसको ऐसे बेलन की हेल्प से इसको थोड़ा सा बेल लेंगे, जिससे हमारी ब्रेड जो है ये फ्लैट हो जाएगी। देखिए अब हम इसके ट्रायंगल कट कर लेंगे। अब हम इसको ऐसे ये पेस्ट लगाकर फोल्ड कर लेंगे, जो समोसे की शेप होती है उसी शेप में। ये देखिए अब हम इसमें आलू भरेंगे, जो मिक्सचर हमने बनाया था। और फिर से इस पर हम यही बैटर लगाकर इसको क्लोज कर देंगे। ऐसे ही हम सारे बनाकर रख लेंगे। ब्रेड का स्लाइस लिया, इसके बीच में आलू रखें और इस तरीके से इसको फोल्ड करके बंद कर देंगे। अच्छे से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। हमारा बन के हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसे फ्राई करेंगे।
देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा कलर आया है। ऐसे ही हम इसको अलट पलट करके फ्राई कर लेंगे। और एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। फ्रेंड्स ऐसे हम इसको फ्राई कर लेंगे ऑयल में। अब इन्हें टिश्यू पर निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम अपने सारे फ्राई करके निकाल लेंगे। ये मैंने 2 तरह के समोसे बना दिए, बड़े और छोटे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। थैंक यू।